नमस्कार दोस्तों, रिव्यू नेक्स्ट के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक छोटा सा रिव्यू करने वाले हैं एक ट्यूबलेस टायर पंक्चर किट की। कोजिडिको करके एक सेलर है, वहां से मैंने अमेजोन से मंगाया है। टेकिन ऑटो पार्ट्स इस कंपनी का नाम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्यूबलेस टायर रिपेयर किट। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं पीछे। यहाँ पे उन्होंने कुछ प्रिकॉशंस भी दिए हैं। आप ज़्यादा बड़ा पंक्चर आप इससे रिपेयर नहीं कर सकते, और टायर के जो साइड वॉल में अगर पंक्चर हुआ हो, अगर किसी ने हवा निकाली हो, तो वो भी आप रिपेयर नहीं कर सकते। और यहाँ पे कुछ कंटेंट्स है, इसमें रैप्स टूल है जिससे आपको जो पंक्चर जिससे हुआ है वो आपको क्लियर करना है, वो होल आपको थोड़ा बड़ा करना है। बाद में इसमें एक स्प्लिट आई इंसर्टिंग नीडल है जिससे आपको जो रिपेयर स्ट्रिप्स है वो आपको उसके अंदर जो होल हुआ है पंक्चर से उसमें आपको लगानी है। और ये सीमेंट है, और आप देख सकते हैं पैकिंग तो बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे कुछ उन्होंने डायग्राम भी दिया है, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस भी है आपको कैसे पहला करना है। जैसे मैंने बताया था, आपको पहला जो थोड़ा होल आपको बड़ा करना है। सेकंड, इसमें आप देख सकते हो आपको वो स्ट्रिप है रिपेयर किट की, वो आपको नीडल आई टूल में लगानी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये भी मेड इन चाइना का ही प्रोडक्ट है। बाद में फिर आप ये चौथे डायग्राम में देख सकते हो, आपको उसमें इंसर्ट करना है। ठीक है, फिर अभी मैं इस कवर को ओपन करता हूँ। तो पहला ये है स्प्लिट आई इंसर्टिंग नीडल। ये टूल से जो स्ट्रिप्स है इसमें आपको लगानी है और टायर में इंसर्ट करनी है। इसकी क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है और हाथ में एकदम सॉलिड लग रहा है, बहुत ही बढ़िया है। मैंने दूसरे भी टूल यूज़ किए हैं, लेकिन उससे मुझे ये वाकई में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ये है रैप्स टूल, जो आपका पंक्चर हुआ है उसका होल आपको बड़ा करने के लिए, क्लियर करने के लिए ये टूल यूज़ होता है। या इसकी भी क्वालिटी बहुत ही, पकड़ भी मजबूत है, अच्छी क्वालिटी का बना है ये। और 200 रुपये में अगर देखा जाए तो ये बहुत ही बढ़िया है। ये है आपकी रिपेयर स्ट्रिप्स, जो आपका पंक्चर एक्चुअल में ये रिपेयर करते हैं। तो ये अभी आपको स्ट्रिप्स इसमें से लगानी है और फिर आपको इंसर्ट करना है। ये सीमेंट है, एक ग्लू है एक प्रकार का। जब आप होल क्लियर कर देते हो तब ये ग्लू उसमें लगा देना है, ताकि जो रिपेयर स्ट्रिप्स है उसको अच्छी पकड़ मिले। अगर आपने देखा होगा तो नॉर्मल टायर पंक्चर वाले इसका यूज़ भी नहीं करते, लेकिन इन्होंने ये दिया है तो ज़रूर इसका कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा। और यहाँ पे कुछ स्टेट ऑफ वार्निंग भी है। एक्चुअल हम इसका प्रॉपर वीडियो जो कैसा यूज़ करते हैं वो मैं ज़रूर वो बनाऊंगा। तब तक आप हमारे चैनल के वीडियोस देखते रहिएगा। रिव्यू नेक्स्ट, चलिए फिर मिलते हैं।